हेलो गाइस, वेलकम टू ऑफिशियल नोमान। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप इस तरह की इको साउंड इफेक्ट काइनमास्टर ऐप की मदद से अपनी वीडियो में किस तरह से आप लगा सकते हैं। सो आज की इस वीडियो को आप एंड तक देखते रहिए। आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने काइनमास्टर ऐप को ओपन कर लिया है। अब यहाँ पर हमें प्लस आइकन पर क्लिक करके 16:9 पर क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमें एक वीडियो इंपोर्ट करनी है जिस वीडियो को हम इको साउंड इफेक्ट देना चाहते हैं। चलिए यहाँ पर हम वीडियो इंपोर्ट कर लेते हैं एंड उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने ये वीडियो इंपोर्ट कर ली है। मैं आपको इसको एक बार प्ले करके भी दिखा देता हूँ। हेलो गाइज, वेलकम टू ऑफिशियल नोमान। अभी आप इसमें देख सकते हैं कोई भी किसी तरह का इको साउंड इफेक्ट नहीं है। चलिए हम इसमें इको साउंड इफेक्ट डालते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हमें इस वीडियो पर क्लिक करना है और यहाँ पर हमें सीजर का एक आइकन मिल जाता है। इस पर हमें क्लिक करके एक्सट्रैक्ट ऑडियो बटन पर क्लिक कर लेना है। अब जो हमारी वीडियो का जो ऑडियो है वो एक्सट्रैक्ट हो चुका है। अब यहाँ पर हमें इस साउंड को थोड़ा सा आगे बढ़ा लेना है, ज्यादा नहीं, बिल्कुल थोड़ा सा। एंड उसके बाद यहाँ पर जो ये हमारी वीडियो है इस पर हमें क्लिक करके साउंड वाले ऑप्शन में जाके इसको हमें ऑन कर देना है। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं जो हमारी दूसरी लेयर है साउंड वाली, इस पर हमें क्लिक करना है, साउंड पर जाना है और यहाँ पर हमें इसकी जो आवाज यानी कि जो वॉल्यूम है इसको हम कर लेते हैं 34। अब हम आपको इसको प्ले करके भी दिखाते हैं। हेलो गाइस, वेलकम टू ऑफिशियल नोमान। आज की इस वीडियो में हम आपको तो आप देख सकते हैं इस वीडियो में इको साउंड इफेक्ट इंपोर्ट हो चुका है। आप जितना चाहें इको साउंड इफेक्ट डाल सकते हैं। ज्यादा चाहें इसको लेयर को आप आगे बढ़ा दीजिए, थोड़ा चाहें इसको आप इस तरह से थोड़ा से इसको आगे बढ़ा दीजिए। हम आपको इसको प्ले करके भी दिखा देते हैं। हेलो गाइस, वेलकम टू ऑफिशियल नोमान। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि हम जीमेल अकाउंट अपने देखा आप सबने कितना आसान है अपनी वीडियो में इको साउंड इफेक्ट लगाना। काफी अच्छा ये इको साउंड इफेक्ट दिख रहा है। उम्मीद करता हूँ कि आपको आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। इसी तरीके से आप भी अपने वीडियो में इको साउंड इफेक्ट काइनमास्टर ऐप की मदद से इंपोर्ट कर सकते हैं।